ट्रेन छूट गया है, फंस चुके हैं। तो आज का डेट है 15 जून और अभी हो रहा है सुबह का 3:46। पंडित दीनदयाल उपाध्याय स्टेशन पे आ चुके हैं गौतम जी के साथ में। वापस हमें यहाँ पे एक ट्रेन चेंज करना है। हमारी जो नेक्स्ट ट्रेन है वो है आपका सुबह 7 बजे और अभी बज रहे हैं सुबह के 4। मेहनत करता हुआ युवक। तो हमने डिसीजन लिया है। अरे क्या हो गया? अरे यार, तो हमने फाइनली डिसीजन लिया कि हम यहाँ से दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन से हम जाएंगे पटना और फिर पटना से आके अपना जर्नी कंटिन्यू करेंगे किसी और ट्रेन के साथ। तो हमने जनरल का टिकट ले लिया क्योंकि स्लीपर एसी कोई सा भी टिकट अवेलेबल नहीं था। तो स्प्राइट ले लिया, पियेंगे और जिएंगे। बस कैसे भी जगह मिल चुका है खड़े होने की। आफ्टर सम टाइम हमें मिला एक टीटी, हमने करा दिया उसको पीटी। पैसे दे दिया टीटी को और एंजॉय। अभी हम आ चुके हैं पटना जंक्शन पे। यहाँ से हमें भी नेक्स्ट ट्रेन चेंज करना है जो कि बहुत लेट है, तो हमने सोचा हम पहले कुछ खा लेते हैं। ठीक है, मैं पर कंफर्म करके कॉल करता हूँ। ट्रेन छूट गया है, फंस चुके हैं, कार बुक कर रहे हैं। बहुत ज़्यादा परेशान हो गया हूँ। मतलब जब से ये वाला ट्रिप स्टार्ट किया तब से कुछ न कुछ बुरा हो ही रहा है। समझ नहीं आ रहा है क्या चल रहा है। तो मन में भी अजीब सा लग रहा है कि जाना चाहिए वहाँ पे कि नहीं जाना चाहिए। ये पटना जंक्शन के बाहर खड़े हैं, कार बुक किया गया है, देखते हैं कार कब तक आता है। ढंग से कुछ खाया नहीं क्योंकि कुछ अच्छा मिल नहीं रहा था और सिर में भी दर्द होना शुरू हो गया। गर्मी बहुत ज़्यादा है, बहुत चिड़चिड़ाहट जैसा और बहुत बेचैन फील हो रहा है। ये रहा हमारा कार और इसी से हम निकलने वाले हैं। आजा बाबू। अंदर आओ। ये पीछे रखे इसको। अरे रखा जाएगा बाबू, अंदर आओ। निकले भैया? हो गया, बस निकले तो निकलिए। तो अभी हम लोग कार में तो बैठ गए लेकिन भूख बहुत ज़्यादा लगा हुआ है, तो बस वेट कर रहे हैं कि कहीं पे कुछ अच्छा खाने वाला दिख जाए, रुके और खाए। सब सही। मोबाइल हटाइए, मोबाइल दूरी करिए। अच्छा, ठंडा पानी है बाबू?
हल्का ठंडा है। यहाँ पे हम लोग खाना खा लिए, काफ़ी तगड़ा वाला भूख लगा था, तो अब यहाँ से हम लोग निकलने जा रहे हैं। सीएनजी भराते समय उचित दूरी बनाए रखें। अभी भी यहाँ से 100 किलोमीटर बाकी है जासीदी जंक्शन। फिर वहाँ से अपन लोग का दोस्त है रेडी, निकल लेंगे। हो गया कार दिल तू ना एस्कोबार चक्किया, दसो किने पिंजरे च शेर डक्किया। बिग स्टेप राने चकने स्टेप नी, तेरे शहर विच खाली करनी गलब नी। एक जीप खड़ी मेरी थाने दे विच बदले दे, मैं तो लेना नी मैं बस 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 गाड़ी ऊपर उड़ेगा। ये बुक कर जाएगा भाई, यहाँ से चला जा। अबे कोच ने में तो बैठ रहे हैं, उड़ना जाएगा। छोड़ के दूसरे मोहल्ले में घर ले लिया, सुबह की अज़ान सुन के नमाज की जगह पे तेरा नाम ले लिया। पर
गौतम को 2 बार उल्टी हो गया है, दवा खिलाए हैं। अब कैसा लग रहा है गौतम जी? अच्छा फील नहीं हो रहा है? तो गौतम जी को फ़िलहाल अच्छा फील नहीं हो रहा है। देखते हैं कितना जल्दी गौतम जी सही होते हैं। क्या चीज़? 6 क्या है? चाय पिए पागल लड़के, सही ना होगा। अभी हो रहा है रात का 9:45 और आज जो डेट है वो है 15 जून। तो यहाँ पे हम आए खाना खाने के लिए। यहाँ पे पहले हम खाना खाएंगे और फिर खाना खा के निकल जाएंगे रिजॉर्ट में जहाँ पे हमें रुकना है। पहले हम यहाँ पे चाय पी लिए और यहाँ पे भी हम बैठे हैं साथ में, दूसरों के साथ में। गौतम वहाँ बैठा है क्योंकि अभी सही नहीं है उसका कंडीशन। और हम जा रहे हैं खाना खाने, खाना खाएंगे और टाइम अभी हो रहा है 10 बज गया। खाना खाएंगे फिर रिजॉर्ट पे जाएंगे, सोएंगे। आज का ऐसा ही सीन है। चिकन चिल्ली, भाई देख लो। और इधर तिलोक बैठा है वेज वाला। भाई एक बार हाई कर दो। तो कल के प्रोग्राम के लिए चीज़ें सब रेडी हो रही हैं और हम अपने डेस्टिनेशन पे आ चुके हैं। यहीं पे रुकेंगे आज रात को और अब मन करा सिर्फ सो जाने का। कहाँ पानी? तो फाइनली हमें जहाँ पे पहुँचना था हम वहाँ पे रीच कर चुके हैं और मैं नहा चुका हूँ और अब हम जा रहे हैं सोने।